मेरा आत्मा नमस्ते आप सबको। माय आत्मा नमस्ते टू ऑल ऑफ यू। एज many of you are facing some health issues regarding cold and cough, so today I've come with a remedy to cure your cough without medicine. आप में से कितने लोग सर्दी खांसी के शिकार हो, और आज मैं आपके लिए एक खांसी का उपाय लेके आई हूँ जो आपकी खांसी के लिए हेल्प करेगा, जो आपको इतना इजी वे है विदाउट मेडिसिन। तो देखिए, वाइट ड्यूल मैग्नेट है। इसका वाइट हिस्सा आपके शरीर को टच होना चाहिए और येलो वाला जो है वो विजिबल होना चाहिए। तो ये पॉइंट लगाना कहाँ पे है? दिस इज ड्यूल मैग्नेट। द वाइट वन should be touching the body and the yellow part should be visible. So where should we apply this point? I will show you on your thumb. आपके अंगूठे पे, यहाँ पे जहाँ पे नाखून एंड होता है और ये जॉइंट का जो हिस्सा है, यहाँ पे देखो मैंने डॉट लगा के ही रखा है। जो मेरी इस उंगली की तरफ है, बाहर की तरफ नहीं है, इट इज इंडेक्स फिंगर के पास है। सी, यू हैव टू अप्लाई दिस ऑन बोथ योर थम्स। दिस पॉइंट इज नियर द joint, this bend. I have put up dot here, and this you have to apply the magnet over here, okay, for your cough. So we will take this magnet, the white part, जो white part है वो टच होना चाहिए, and the yellow should be visible. But if you don't have the magnet, you can take 1 grain of moong. I'll just show you. 1 grain of moong, which is easily available in your house. You can, if even moong is not available, take a मेथी दाना. अगर आपके पास ऐसा ड्यूल मैग्नेट नहीं है, कोई बात नहीं, हम मूंग या मेथी का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक ही दाना लेना है। और ये डॉक्टर्स टेप ऐसी मिलती है बाज़ार में, केमिस्ट के पास इजीली अवेलेबल होती है। ये जो मेरी टेप है ये प्लास्टिक की है, पेपर वाली। बहुत जल्दी आप जैसे ही हाथ पानी में डालोगे वो टेप निकल जाएगी। सो प्लीज़, ऐसी डॉटेड है और प्लास्टिक की है, प्लीज़ ये वाली ख़रीदना, ज़्यादा देर रख सकोगे। तो इसी यहाँ पे जो है वहाँ पे मैं एक पे मेथी दाना लगा देती हूँ। सो यू हैव टू अप्लाई 1 मेथी दाना if you don't have the magnet with you. Otherwise you have to apply the magnet. White part touching the skin. White जो पार्ट होता है ड्यूल मैग्नेट का वो आपकी स्किन को टच करता हुआ होना चाहिए, और येलो विजिबल, यानी टेप में से आपको येलो वाला दिखना चाहिए। मूंग का दाना तो उसके तो कोई कलर नहीं है, दोनों साइड ग्रीन है, तो लगा दीजिए और आपकी खांसी से तुरंत आपको रेगुलर करिए। बिना दवाई आप ठीक हो सकते हो और डर से मुक्त हो सकते हो कि कहीं ना कहीं मुझे कुछ और ना हो जाए। तो अगर आपने मेरे चैनल को अब तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए।
ऐसी इजी चीज़ें जो आपको हेल्दी रख सकती है और इस दौर में जो डर बैठा है उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी. If you have not liked and subscribed my channel, please do it right now so that you can learn such easy methods to keep yourself healthy and you can be fearless in this situation. So, my Atma Namaste to all of you. मेरा आत्मा नमस्ते आप सभी को.